व्हाट आई ईट इन अ डे। डाइटिंग का पहला दिन था। सुबह की शुरुआत हुई थी कॉर्नफ्लेक्स और बहुत सारे फ्रूट्स के साथ। लंच में मैंने चावल और घिया चने की दाल खाई थी। आई थिंक डाइटिंग में खाना इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन देख के खाना चाहिए। शाम को मैंने कोल्ड कॉफ़ी पी थी, उसके बाद मैं वॉक करने गई थी। मुझे ऐसा लगता है कि वॉकिंग या एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट होती है डाइटिंग के साथ। वापस आके मैंने थोड़े से बॉइल्ड एग्स खाए थे। मैंने उसके अंदर अनियंस चॉप करे हुए थे, चाट मसाला डाला था, थोड़ा सा नमक डाला था। डिनर में मैंने एक रोटी, चने की दाल और बैंगन आलू की सब्जी खाई थी और उसके बाद 1 कप गर्म पानी पिया था। आप बताइए, आप डाइट कैसे करते हैं?